हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसके बराला स्टडी। दोस्तों, इस वीडियो में हम सुप्रीम कोर्ट से संबंधित टॉप 87 क्वेश्चन देखने वाले हैं जो पिछले एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, चाहे वो एसएससी का एग्ज़ाम हो, रेलवे का एग्ज़ाम हो या स्टेट गवर्नमेंट का कोई अन्य एग्ज़ाम। और इन्हीं क्वेश्चन में से बार बार क्वेश्चन एग्ज़ाम में रिपीट होते हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। इस वीडियो से आपके लगभग पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा और 90% चांस है कि आने वाले एग्ज़ाम में भी इसी वीडियो से क्वेश्चन आपके आएंगे। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्नलिखित कार्यों में किसे न्यायालय संपन्न कराता है। ये सुप्रीम कोर्ट के संदर्भ में पूछ रहा है। तो संविधान की व्याख्या व संविधान का संरक्षण या संविधान संशोधन का अधिकार। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट को संविधान संशोधन का अधिकार तो नहीं है, लेकिन संविधान की व्याख्या व संविधान संरक्षण का काम सुप्रीम कोर्ट का है। तो अ व ब दोनों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्नलिखित कार्यों में किसे न्यायालय संपन्न कराता है। सुप्रीम कोर्ट के संदर्भ में बात कर रहे हैं हम। संविधान की व्याख्या, संविधान का संरक्षण या संविधान संशोधन का अधिकार। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट को संविधान संशोधन का अधिकार तो है नहीं। संविधान की व्याख्या व संविधान का संरक्षण का काम किसका है? सुप्रीम कोर्ट का। अ व ब दोनों, ऑप्शन सी। क्वेश्चन सेकंड है, राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवादों को कौन निपटाता है। तो राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति चुनावों में उत्पन्न विवादों को कौन निपटाता है? उच्चतम न्यायालय। और अनुच्छेद 71 के तहत सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार है, तो ये भी आप ध्यान में रखें। क्वेश्चन थर्ड है, उच्चतम न्यायालय मामलों की सुनवाई नई दिल्ली में करता है, परंतु अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है राष्ट्रपति के अनुमोदन से। देखिए, अनुच्छेद 130 के तहत सुप्रीम कोर्ट का है दिल्ली में, लेकिन राष्ट्रपति अगर अनुमोदन करे तो ये मामलों की सुनवाई अन्य जगह भी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। क्वेश्चन फोर्थ है, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आते हैं। आरंभिक अधिकार आते हैं, अपीलीय अधिकार आते हैं, परामर्श देने का अधिकार भी आता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में काम किया था। तो ये क्या था? जस्टिस एम हिदायतुल्लाह ने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया था, और ये भारत के प्रथम मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे सुप्रीम कोर्ट के। ये भी आप ध्यान में रखिए, जस्टिस एम हिदायतुल्लाह। क्वेश्चन 6 है, संवैधानिक उपचारों के अंतर्गत न्यायपालिका द्वारा कौन सा लेख जारी नहीं किया जाता। देखिए, जब हमने हाईकोर्ट से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखे थे, उसमें हमने बात की थी कि अनुच्छेद 32 से सुप्रीम कोर्ट व अनुच्छेद 226 से हाई कोर्ट 5 रिटें जारी कर सकता है। इसी के संबंध में ये क्वेश्चन है कि न्यायपालिका द्वारा कौन सा लेख जारी नहीं किया जाता। परमादेश व प्रतिषेध ये जारी किया जाता है। अधिकार भ्रष्टा है, बंदी प्रत्यक्षीकरण है, लेकिन निषेधाज्ञा नहीं है। इसकी जगह होता है उत्प्रेक्षण। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय की संवैधानिक पीठ में बैठने वाले न्यायाधीशों की कम से कम संख्या कितनी होनी चाहिए। तो ये होना चाहिए कम से कम संख्या 5। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद 124 से 147 संबंधित है। किससे संबंधित है? सुप्रीम कोर्ट से, ऑप्शन ए। क्वेश्चन 9 है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। अनुच्छेद 32 के अधीन राज्यों द्वारा बनाए गए कानूनों की संवैधानिक वैधता का निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा नहीं किया जाता। ये गलत है, क्योंकि संवैधानिक वैधता का निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जा सकता है। ऑप्शन सेकंड है, संघीय कानूनों को संवैधानिक वैधता केवल उच्चतम न्यायालय द्वारा ही निर्णीत किया जाएगा। यह भी गलत है। और संघीय कानूनों की संवैधानिक अवैधता का निर्णय उच्चतम न्यायालय के 7 न्यायाधीशों की पीठ द्वारा तिहाई बहुमत से किया जाएगा। तो ये कथन भी गलत हो जाएगा। तो तीनों जो ऑप्शन है असत्य है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन 10 है, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति सामान्यतः किस प्रकार होती है। तो सामान्यतः ये होती है वरिष्ठता के द्वारा, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 11, उच्चतम न्यायालय तथा कार्यपालिका के मध्य विवाद न हो, इसके लिए संविधान निर्माताओं ने संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया शब्दों का प्रयोग किया गया है। ये शब्द उन्होंने किस संविधान से लिए हैं। तो ये शब्द विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये शब्द लिए हैं जापान के संविधान से। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। देखिए, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ये तो है जापान के संविधान से, और विधि द्वारा उचित प्रक्रिया का वर्णन ये है अमेरिका के संविधान से। लेकिन यहाँ पर पूछा है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो अपने संविधान में उल्लेखित है, ये है जापान के संविधान से।
अगला क्वेश्चन है, मूल संविधान में न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अलावा और कितने न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई थी? तो मुख्य न्यायाधीश के अलावा मूल संविधान में है 7 न्यायाधीश, और संसद कानून बनाकर इन न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि कर सकती है। और वर्तमान में आपको पता होगा अभी नया कानून बना है और अभी 31 से 34 कर दी गई है मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों की संख्या 2019 में। क्वेश्चन 13 है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है तथा सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति तो कौन करता है? राष्ट्रपति। लेकिन अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ये भी राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है, मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन 14 है, भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है, किसमें है? ये केवल सर्वोच्च न्यायालय में है, आप उच्च न्यायालय मत कर देना। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान सर्वोच्च न्यायालय में है और इन न्यायाधीशों की नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश के द्वारा राष्ट्रपति के परामर्श पर की जाती है। देखिए, आप इसमें कंफ्यूज मत होना, जो मुख्य न्यायाधीश के अलावा न्यायाधीशों की नियुक्ति तो मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से राष्ट्रपति करता है, लेकिन तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के परामर्श से कौन करता है? मुख्य न्यायाधीश करता है। और तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का वर्णन अनुच्छेद 127 में है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन 15, न्यायालय के न्यायाधीशों पर संसद किस तरह महाभियोग का प्रस्ताव पारित कर सकती है? तो ये कर सकती है संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग अपने कुल सदस्यों की संख्या के बहुमत और उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के 2/3 मत द्वारा। देखिए, अलग अलग अपने कुल सदस्यों की संख्या के तो बहुमत, लेकिन उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के 2/3 मत द्वारा ही महाभियोग प्रस्ताव पारित हो सकता है। क्वेश्चन 16 है, सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव पारित हो जाने पर उसे पद मुक्ति का आदेश कौन देता है? यह देता है राष्ट्रपति। क्वेश्चन 17, निम्नलिखित में सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन प्रतिष्ठित थे? ये थे हीरालाल जे कानिया, और इनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी। और ये एकमात्र नहीं है जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई है, मुख्य न्यायाधीश ऐसे 2 हैं जिनके पद पर रहते हुए मृत्यु हुई है। एक तो है हीरालाल जे कानिया और सेकंड है सब्स याची मुखर्जी, इनकी भी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन 18 है, सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अधीन निम्नलिखित में से कौन से विवाद आते हैं? संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों को लागू करने के संबंध में 2 राज्यों के मध्य विवाद और भारत सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्यों के मध्य विवाद। तो ये सभी आते हैं उपयुक्त सभी। क्वेश्चन 19 है, उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन की व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की गई है? तो ये की गई है अनुच्छेद 124 के अंतर्गत, ऑप्शन ए। क्वेश्चन 20 है, सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है, यह भी की जाती है अनुच्छेद 124 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा। क्वेश्चन 21 है, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ अनुच्छेद है और एक तरफ इसके प्रावधान है। अनुच्छेद 125 के तहत न्यायाधीशों के वेतन का वर्णन है, ये बिल्कुल सही है। अनुच्छेद 127 में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति है, जैसा कि हमने अभी देखा है। अनुच्छेद 128 उच्चतम न्यायालय का गठन, ये गलत है क्योंकि उच्चतम न्यायालय का गठन है 124 में। और अनुच्छेद 145 न्यायालय के नियम, ये बिल्कुल सही है। तो ये सुमेलित कौन सा नहीं है? अनुच्छेद 128 न्यायालय का उच्चतम न्यायालय का गठन। क्वेश्चन 22 है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से परामर्श ले सकता है? तो अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से परामर्श ले सकता है। क्वेश्चन 23 है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई 1950 के संसद के अधिनियम द्वारा भारतीय स्वाधीनता अधिनियम 1947 के अधीन, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन, भारतीय संविधान के द्वारा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन इसकी स्थापना हुई थी जनवरी 1950 में दिल्ली में। क्वेश्चन 24 है, सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय स्थान प्रदान करता है, ये करता है अनुच्छेद 129, अनुच्छेद 129। और हमने देखा था हाई कोर्ट को अभिलेख न्यायालय कौन सा अनुच्छेद प्रदान करता है? ये करता है 215, हमने उस वीडियो में देख लिया था। और अभिलेख न्यायालय का मतलब क्या होता है? ये हाई कोर्ट व सुप्रीम कोर्ट दोनों अपने जो भी निर्णय देते हैं उसका रिकॉर्ड रखते हैं और अपने निर्णय की अवहेलना करने पर उसको दंड देने का अधिकार है।
और यह है अनुच्छेद 129। क्वेश्चन 25 है, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसमें निहित है? यह है उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालय दोनों के पास, ऑप्शन सी। क्वेश्चन 26 है, निम्न में कौन एक अभिलेख न्यायालय है? देखिए अभिलेख न्यायालय हमने अभी देखा है, उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालय दोनों हैं, ऑप्शन डी अ व ब दोनों। क्वेश्चन 27 है, भारत के मुख्य न्यायाधीश को वेतन दिया जाता है भारत की संचित निधि से, तो ऑप्शन सेकंड इसका सही आंसर है। क्वेश्चन 28 है, उच्चतम न्यायालय के कार्यक्षेत्र को बढ़ाया जा सकता है, ये बढ़ाया जा सकता है संसद के द्वारा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन 29, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के संबंध में निम्न में कौन सा कथन सही है? तो यह है सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 30 है, देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट के पास, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 31, निम्न में कौन सा एक भारत के उच्चतम न्यायालय के अपीली अधिकार क्षेत्र से संबंधित है? यह है सिविल, आपराधिक तथा संवैधानिक मुकदमों की अपील, ऑप्शन ए। भारत में न्यायपालिकाएं स्वतंत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 33, भारतीय संघ के किस राज्य में शासन ने एक निजी सैनिक संगठन सेल्वा जुदम को प्रोत्साहन दिया जिसके इस कार्य को सुप्रीम कोर्ट ने अवैध ठहराया? ये था छत्तीसगढ़ राज्य में, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 34 है, सुप्रीम कोर्ट के जजों के वेतन भत्ते खर्चे आदि क्या होते हैं? भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं, इन पर मतदान नहीं हो सकता, इस पर चर्चा या बहस हो सकती है, तो ये तीनों ऑप्शन सही है। ये भारित होते हैं, भारित का मतलब होता है इन पर चर्चा या बहस तो हो सकती है लेकिन इन पर वोटिंग या मतदान नहीं हो सकता, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन 35 है, संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय अपने निर्णयों का पुनरावलोकन करने के लिए स्वतंत्र है, तो ये है अनुच्छेद 137 के तहत सर्वोच्च न्यायालय अपने ही दिए गए निर्णयों का पुनरावलोकन करने के लिए स्वतंत्र है। क्वेश्चन 36 है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार पृच्छा, उत्प्रेक्षण प्रकार के लेख रीट पारित करने का अधिकार किसको है? ये हमने देख लिया है, सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट दोनों को हैं, और सुप्रीम कोर्ट तो अनुच्छेद 32 के तहत और हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के तहत ये रिटें जारी करने का अधिकार रखता है। क्वेश्चन 37, भारत में बंदी प्रत्यक्षीकरण आदेश जारी करने का अधिकार है किसको? हाई कोर्ट व सुप्रीम कोर्ट दोनों को। क्वेश्चन 38 है, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन आधारित है किस पर? विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया पर। क्वेश्चन 39 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताइए कि इनमें से सही कथन कौन सा है? सर्वोच्च न्यायालय केवल मूल क्षेत्राधिकार रखता है, या केवल मूल एवं अपीली क्षेत्राधिकार रखता है, या केवल परामर्श संबंधित अथवा अपीली क्षेत्राधिकार रखता है, या फिर यह मूल, अपीली और परामर्श संबंधित क्षेत्राधिकार रखता है? जिसका सही आंसर हो जाएगा यह मूल, अपीलीय व परामर्श संबंधित तीनों क्षेत्राधिकार रखता है। क्वेश्चन 40, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत का उच्चतम न्यायालय भारत के राष्ट्रपति को विधि अथवा तथ्यों के विषय पर सलाह देता है स्वप्रेरण अथवा व्यापक लोकहित के किसी विषय में, यदि वह ऐसी सलाह मांगता है तो, या फिर केवल यदि विषय नागरिकों के मूल अधिकार से संबंधित है तो। देखिए भारत का उच्चतम न्यायालय राष्ट्रपति को सलाह तभी देता है यदि वह ऐसी कोई सलाह मांगता है तो। इसका सही आंसर हो जाएगा केवल 2, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 41 है, कथन ए और आर दे रखे हैं। सर्वोच्च न्यायालय अपने स्वयं के निर्णयों को मानने के लिए भी बाध्य है और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णयों को मानने के लिए सभी अधीनस्थ न्यायालय बाध्य हैं। इनमें सही कथन कौन सा है? देखिए हमने एक क्वेश्चन देखा था, उसमें बताया था अनुच्छेद 137 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार है कि वह अपने स्वयं के निर्णयों का पुनरावलोकन कर सकता है, तो ये कथन तो हो गया गलत। और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णयों को मानने के लिए अधीनस्थ न्यायालय बाध्य हैं, तो इसका सही कथन हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। ए असत्य लेकिन आर कथन सत्य है। क्वेश्चन 42 है, भारत का उच्चतम न्यायालय कानूनी तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है। कब परामर्श देता है ये? तभी जब ऐसे परामर्श के लिए वह राष्ट्रपति कहता है उच्चतम न्यायालय को। क्वेश्चन 43 है, सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को उसके पद से हटाने के लिए यह आवश्यक है कि संसद के दोनों सदन अपने कुल सदस्यों के बहुमत एवं
उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के बहुमत द्वारा पारित प्रस्ताव को राष्ट्रपति के पास भेजे। यह बहुमत कितना होना चाहिए? यह बहुमत होना चाहिए 2/3। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन 44 है, संविधान के निर्वचन के बारे में विधि के सारवान प्रश्न से संबंधित वाद पर विचार करने के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? देखिए क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, ये हैं ऑप्शन ए 5। क्वेश्चन 45 है, भारत में संविधान की मूल संरचना या बुनियादी ढांचा के सिद्धांत का स्रोत है, यह है न्यायिक व्याख्या, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 46 है, भारत में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? ये भी वापस रिपीट हुआ है, भारत की संसद के पास। क्वेश्चन 47 है, न्यायिक पुनरावलोकन में न्यायालय में निम्नलिखित अधिकार हैं। देखिए न्यायिक पुनरावलोकन में यदि कोई कानून या आदेश संविधान के विपरीत हो तो उसे असंवैधानिक घोषित करने का अधिकार है उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन 48, सुमेलित कीजिए। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का क्षेत्राधिकार है और एक तरफ इनके मामलों का प्रकार है। अपीली क्षेत्राधिकार इसके अंतर्गत आते हैं दीवानी, फौजदारी व संवैधानिक मामले, तो ए से हो जाएगा ये 3 सुमेलित। परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार इसके अंतर्गत है उसके समक्ष लाया गया लोकहित का कोई महत्वपूर्ण विषय। विविध शक्तियाँ क्या हैं? यह हैं अभिलेख न्यायालय के रूप में कार्य एवं अपने पूर्व के निर्णयों की समीक्षा करने वाले निकाय के रूप में कार्य करना। और मूल क्षेत्राधिकार क्या है? संघीय न्यायालय के रूप में कार्य। इसका सुमेलन हो जाएगा, ए हो जाएगा 3 से, परामर्शदात्री हो जाएगा 2 से, सी हो जाएगा 1 से, वह मूल क्षेत्राधिकार हैं ये 4 से सुमेलित। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन 49, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है? सर्वोच्च न्यायालय को। क्वेश्चन 50 है, सेवानिवृत्ति के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत कर सकते हैं? देखिए कहीं भी वकालत नहीं कर सकते हैं, तो किसी भी न्यायालय में नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा किसी भी न्यायालय में नहीं। और देखिए जब हमने हाई कोर्ट से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो देखा था तब हमने बात की थी कि हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश केवल उन्हीं न्यायालयों में वकालत या वकालत की प्रैक्टिस नहीं कर सकते जिन न्यायालयों में वह न्यायाधीश रहे थे, बाकी सभी जगह कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश कहीं भी वकालत नहीं कर सकते हैं। उच्च न्यायालय के महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो भी आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। क्वेश्चन 51 है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार से संबंधित है? तो ये संबंधित है अनुच्छेद 134 ए को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ना, ऑप्शन सी। देखिए अनुच्छेद 132 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को सभी न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार है और अनुच्छेद 134 ए उच्चतम न्यायालय में अपील करने के लिए प्रमाण पत्र से संबंधित है। क्वेश्चन 52 है, न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार से तात्पर्य क्या है? पहली बार सीधे मामलों की सुनवाई की योग्यता, ऑप्शन सी। क्वेश्चन 53, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति आती है इसकी मूल अधिकारिता के अंतर्गत, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 54, निम्नलिखित में उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? देखिए यहाँ पर महिला न्यायाधीश पूछा है, ना कि मुख्य न्यायाधीश। कौन थी? ये थी फातिमा बीवी। और भारत में अब तक सुप्रीम कोर्ट में एक भी महिला मुख्य न्यायाधीश नहीं बनी थी, ये महिला न्यायाधीश थी, ना कि मुख्य न्यायाधीश। इसका सही आंसर क्या है? फातिमा बीवी। और हमने उच्च न्यायालय वाले वीडियो में देखा था लीला सेठ थी उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश और उच्चतम न्यायालय की एक भी महिला मुख्य न्यायाधीश नहीं बनी है। क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति होती है जब न्यायालय में किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम नहीं होता है। कोरम का हिंदी मीनिंग होता है गण पूर्ति, तभी सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है। और कौन करता है? मुख्य न्यायाधीश करता है राष्ट्रपति के परामर्श पर। क्वेश्चन 56, सर्वोच्च न्यायालय के उस मंडल में जो सर्वोच्च न्यायालय में जजों की नियुक्ति की अनुशंसा से संबंधित है में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कुछ अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं। ऐसे न्यायाधीश जो इस मंडल के सदस्य होते हैं की संख्या कितनी है? एक तो होता है मुख्य न्यायाधीश, इसके सहित 4 अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और जो कॉलेजियम प्रणाली होती है उसी की बात कर रहे हैं, उसमें टोटल 5 सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष
और 4 वरिष्ठ न्यायाधीश। क्वेश्चन 57 है, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति आती है। ये वापस रिपीट हुआ है, इसकी मूल अधिकारिता के अंतर्गत। क्वेश्चन 58, उच्चतम न्यायालय द्वारा आज तक की दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ किस केस में बनी थी? ये बनी थी गोलकनाथ केस में, और इसमें बनी थी 11 जजों की खंडपीठ। और सबसे बड़ी खंडपीठ किस केस में बनी थी? ये बनी थी केशवानंद भारती केस में, और इसमें बनी थी 13 जजों की खंडपीठ। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन 59, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? यह क्या था? केशवानंद भारतीवाद में, ऑप्शन सी। क्वेश्चन 60, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताइए कि इनमें से सही कथन कौन सा है? यह वापस क्वेश्चन रिपीट हुआ है। यह मूल अपीलीय परामर्श संबंधित क्षेत्राधिकार रखता है। कौन? सर्वोच्च न्यायालय। क्वेश्चन 61 है, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा व्यक्त की कि मूल अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी जिंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाते हैं? तो ये था वाद, ऑप्शन बी, गोलकनाथ बनाम स्टेट बैंक ऑफ पंजाब। क्वेश्चन 62 है, न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ यह है कि सर्वोच्च न्यायालय राज्य के किसी भी कानून को अवैध घोषित कर सकता है अगर असंवैधानिक है तो, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन 63, जनहित याचिका की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी न्यायिक पहल द्वारा, ऑप्शन सी। क्वेश्चन 64, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति के समय न्यायाधीशों को नियुक्त करने वाली चयन समिति, जिसमें मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त सर्वोच्च न्यायालय के 4 वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं, मामले को राष्ट्रपति के समक्ष भेजती हैं, क्योंकि ऐसा करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने खुद ने नियम बनाए हुए हैं। तो याद रखना, संसद ने ये नियम नहीं बनाया है, सर्वोच्च न्यायालय ने ही ऐसा करने का नियम बनाया है। क्वेश्चन 65 है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी होती है? ये होती है 65 वर्ष। क्वेश्चन 66, निम्न में कौन प्रत्यक्ष तौर पर सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से जुड़ा हुआ है? देखिए क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। ये दीवानी, फौजदारी, संवैधानिक मामलों से संबंधित अपील, ऑप्शन ए। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि कैसे हो सकती है? संसद के अधिनियम से। क्वेश्चन 68, विवादों की निम्न में से कौन सी श्रेणी सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में नहीं आती है? भारत सरकार एवं एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवाद, बिल्कुल आता है। 2 या 2 से अधिक राज्यों के बीच विवाद, ये भी आता है। 2 या 2 से अधिक राज्यों के निवासियों के बीच विवाद, ये नहीं आता है। और ऑप्शन डी है, भारत सरकार एवं एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवाद, या भारत सरकार या 2 या 2 से अधिक राज्यों के बीच विवाद, तो ये भी आता है। तो कौन सा ऑप्शन गलत है? ये सी वाला, 2 या 2 से अधिक राज्यों के निवासियों के बीच विवाद, ये सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में नहीं आता है। क्वेश्चन 69 है, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? ये होना चाहिए कम से कम 10 वर्ष, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 70 है, निम्नलिखित में से कौन से उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता में आते हैं? ये ऑप्शन 4 दे रखे हैं, 4 कथन दे रखे हैं, इसमें से बताना हमें। भारत सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्यों का विवाद, ये बिल्कुल आता है अधिकारिता में। संसद के किसी भी सदन या राज्य विधानमंडल में हुए चुनाव पर विवाद, ये नहीं आता है। भारत सरकार तथा किसी संघ राज्य क्षेत्र के बीच विवाद, ये भी नहीं आता है। और 2 या 2 से अधिक बीच राज्यों के बीच विवाद, तो ये बिल्कुल आता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कथन 1 व 4 दोनों उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता में आते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, कथन 1 व 4। क्वेश्चन 71, सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को नियुक्त करने के लिए निम्न में से कौन एक आवश्यक शर्त नहीं है? वह भारत का नागरिक होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। वह कम से कम 5 वर्ष तक 1 या 2 या उससे अधिक उच्च न्यायालयों का न्यायाधीश रह चुका हो, ये भी है। वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। देखिए ऐसा कोई आवश्यक नहीं है कि वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। और ऑप्शन डी है, वह कम से कम 10 वर्ष तक लगातार 1 या 2 या उससे अधिक उच्च न्यायालयों में वकालत कर चुका हो, तो ये भी है। तो कौन सी शर्त इसकी नहीं है? वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, यह इसकी योग्यता
निर्धारित नहीं है। क्वेश्चन 72 है, सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहरित होता है? यदि भारत की संचित निधि से। ये क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है। क्वेश्चन 73, सर्वोच्च न्यायालय की प्रक्रिया एवं कार्यों से संबंधित नियम किसने बनाए हैं? ये खुद सर्वोच्च न्यायालय ने बनाए हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति की सहमति से सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा बनाए गए हैं, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 74, जब राष्ट्रपति व राष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति पद पर कौन होता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश। क्वेश्चन 75, परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय किसी विधि के प्रश्न या जनता के लिए विशेष महत्व के तथ्य पर परामर्श देता है तो उसे भेजा जाए किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। तो याद रखना ये राष्ट्रपति के द्वारा भेजा जाता है। क्वेश्चन 76, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? PN भगवती। ये हमने बहुत अच्छे से देख लिया था हाईकोर्ट वाले वीडियो में। क्वेश्चन 77, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं संसद में महाभियोग प्रस्ताव पारित होने पर। क्वेश्चन 78, भारत के किस संवैधानिक पद पर कोई महिला नहीं रही है? हमने देखा था उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर कोई भी महिला नहीं रही है अब तक। क्वेश्चन 79 है, भारत के उच्चतम न्यायालय को प्रारंभिक, अपीली और परामर्शदायी क्षेत्राधिकार है ये तीनों। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 80, सर्वोच्च न्यायालय का वर्णन किस भाग में है? भाग 5 के अध्याय 4 में है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन 81 है, सर्वोच्च न्यायालय में वर्तमान में कितने न्यायाधीशों की संख्या प्रस्तावित है? देखिए अगस्त 2019 से पहले अगर बात करें तो ये थे 31, 1 + 30, एक तो मुख्य न्यायाधीश और 30 अन्य न्यायाधीश। लेकिन राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद अगस्त 2019 के बाद 1 + 33 हो गए हैं, मतलब कुल संख्या हो गई है 34। तो इसका आंसर अभी हो जाएगा ऑप्शन डी 34। एक तो मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश, अभी संख्या बढ़ा दी गई है। क्वेश्चन 82 है, जस्टिस रंजन गोगोई भारत के कौन से मुख्य न्यायाधीश हैं जो भी वर्तमान में है? मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई ये हैं 46वें 46वें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन 83, सर्वाधिक समय तक सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहने वाले न्यायमूर्ति कौन थे? ये थे YV चंद्रचूड़ और ये 7 वर्षों तक रहे थे। और देखिए इन चारों ऑप्शन से एक एक क्वेश्चन बन रहा है आपके। KS हेगड़े ये कौन थे? ये मुख्य न्यायाधीश तो थे लेकिन ये लोकसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं और राज्यसभा सांसद भी रह चुके हैं। कौन? KS हेगड़े। और P सदाशिवम ये सेवानिवृत्ति के पश्चात इन्हें राज्यपाल बनाया गया था, तो ये भी आप ध्यान में रखें। और कमल नारायण सिंह ये सबसे कम समय तक मुख्य न्यायाधीश रहे थे, केवल 17 दिनों तक। तो ये चारों ऑप्शन आप ध्यान में रखें। क्वेश्चन 84 है, संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश से ली गई है? तो ये ली गई हैं अमेरिका से। क्वेश्चन 85 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय की सभी कार्रवाई कौन सी भाषा में होती हैं? ये बहुत सौ को नहीं पता है। उच्चतम न्यायालय की समस्त कार्रवाई होती हैं अंग्रेजी भाषा में और अनुच्छेद 348 के तहत यह सभी कार्रवाई होती हैं अंग्रेजी भाषा में, तो ये आप ध्यान में रखें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन 86, उच्चतम न्यायालय में रोस्टर का मास्टर किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है मुख्य न्यायाधीश को। देखिए रोस्टर का मतलब क्या होता है? कौन से न्यायाधीश कौन से मामले की सुनवाई करेंगे, ये तय कौन करते हैं? मुख्य न्यायाधीश। और अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन 87, उच्चतम न्यायालय के सभी अधिकारियों और कर्मचारियों की भर्ती एवं सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? ये भी करता है मुख्य न्यायाधीश। और अनुच्छेद 146 के तहत ये अधिकार प्राप्त है मुख्य न्यायाधीश को, ना कि राष्ट्रपति को। इसका आंसर क्या होगा? मुख्य न्यायाधीश। तो दोस्तों ये थे सुप्रीम कोर्ट से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।